हम आज के बाद ना बंक नहीं मारेंगे। कल हमने सिर्फ 10 मिनट के लिए बंक मारा। मेरे फूफा के ताऊ के नाना ने मेरे पापा को इन्फॉर्म कर दिया, उनको बहुत हर्ट हुआ भाई। सो बैड ब्रो, आज के बाद हम कभी बंक नहीं करेंगे। पुराना किला, लाल किला, इंडिया गेट, जल्दी बता कहाँ चलना आज बंक पे। मैं नजारा क्लास का मुंह देखे पूरा 1 महीना हो लिया। स्कूल तो मुझे ससुराल जैसा लगे, कभी कभी आना जाना होता है वहाँ। तो अब कभी चल दे, मैं नजारा बंक पे लास्ट बेर कह रहा हूँ, कभी चल दे। जी हाँ, मैं हूँ खलनायक। क्लास 12 सेक्शन सी में पढ़ता हूँ, मर्सिडीज गाड़ी साथ रखता हूँ। ये डायलॉग पुराना हो गया। I think A to Z 26 alphabets are not enough for describe your beauty. I'm not impressed. KFC चलेंगे, सबवे चलेंगे, स्टारबक्स चलेंगे। I'm impressed. तो गलत बात है। या तुम ना मेरे बेस्ट फ्रेंड हो। भाभी जी नमस्ते। भाभी जी नमस्ते। कौन है ये इडियट्स? स्वागत नहीं करोगे आप हमारा? इडियट्स नहीं, देवर हैं आपके। तुम कौन हो? ओ देवर, तो मैं जोनी लेवर। तुझ में है कुछ खास, अपनी मम्मी को बनाना चाहूंगा तेरी सास। रास्ता छोड़ो। तू कौन बे? अच्छा, तो तू यहाँ का फ्रेंड जोन है। हाँ कर दे, नहीं तो नस काट दूंगा। किसकी? इसकी। यू आर वेरी क्यूट। वो क्यूट होता है, कमाल। गवार, गवर्नमेंट बॉयज सीनियर सेकेंडरी स्कूल नंबर 1 में पढ़ता हूँ। आई कैन मेक इंग्लिश, आई कैन टेक इंग्लिश, आई कैन लेक इंग्लिश, आई कैन फेक इंग्लिश। गवार कह रही है, हटे गोड़ को। Anything else? Japanese, Chinese, Mexican, Italian? No thanks baby. यार मुझे बहुत तेज भूख लग रही है। या तो KFC चल लो या फिर किसी रेस्टोरेंट चल लो। भूख लग रही है यार? तेरे से कितनी बेर कह रहा है घर से 3-4 रोटी खा के आए कर, यहाँ खर्चा करवा दे वे खामखा। चलो ना यार, कुछ खाते हैं। KFC चलना तुझे? चला आज तुझे KFC लेके चलता हूँ। को सताना तो गलत बात है। रो मत पगली, यू भी तो KFC है। K for कुलचे फ्रॉम छोटू। एक्सक्यूज मी, ये आपका कार्ड गिर गया था। Thank you so much. हेलो हेलो। हाँ जी। सुनो, हाँ बोलो बोलो। मेरी कुछ क्वालिटीज हैं और उनमें से सबसे पहली क्वालिटी है कि मैं बहुत पंक्चुअल हूँ। तो प्लीज कल थोड़ा टाइम पे आना। हाँ अरे तुम कहो तो मैं अभी पहुँच जाऊँ। चलो कल मिलते हैं। ठीक है। नींद चुराई मेरी किसने ओ सनम। हाँ यार मैं पहुँच गया हूँ। कहाँ पर हो आप? अरे आप बस 2 सेकंड रुको, मैं 5 मिनट में आती ठीक है ठीक है। अरे कहाँ रह गए यार? 1 घंटा होगा वेट करते हुए, गर्मी में जान निकली पड़ी है। हूँ। अरे मैं सामने से आ रही हूँ, हाथ हिलाओ जरा। अरे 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 साइड में देखो। साइड नहीं बाबा, पीछे देखो। इंतहा हो गई इंतजार की,
आईना कुछ खबर। ये फोन क्यों नहीं उठा रहा है? हाँ जी, यहाँ पे एक लड़का खड़ा होगा, आपने देखा वो किधर गया? अरे मैं यूं गरीब का बच्चा, तू कुछ घनी जल्दी न आ गई। इतना तो चलता है यार, चलो। मैंने वह समझा दी, तू हल्के में ले रहा दिख है बेटा, 2 रैपट में नचा दूंगा। ये सब फनी यार। तो कुछ बताओ अपने बारे में। एज यू नो, मैं बहुत ज्यादा पंक्चुअल हूँ, वो तो तुमने देख ही लिया होगा। मुझे ना अनहाइजीनिक लोग बहुत गंदे लगते हैं। तुमने देखा होगा कुछ लोग अपनी नोज पिक करते रहते हैं, और वो देखो उस लड़की को देखो, वो अपने हाथों से अपने बालों में पता नहीं क्या कर रही है, और उन्हीं हाथों से फिर खाना खाएगी। छी। ऐसा भी तो हो सके, क्या पता इसके बालन में जू हो रही हो। फिर तो यार ऐसा करता हूँ, मैं ना अपने हाथ धो के आ जाता हूँ, क्या पता तुम मुझे भी हैजीन अनहैजीन कहने लगो। ये चीज हाइजीन अनहाइजीन में नहीं आती क्या? इतना तो चलता है यार। तुम अपनी एक्स से नहीं बात करोगे? क्यों? यार वो कितना मेकअप करती है। मुझे ना सिर्फ नेचुरल ब्यूटी पसंद है। वो कितना मेकअप करती है, मुझे नहीं पसंद वो। अरे मैं आपके अलावा किसी से बात नहीं करूंगा। ऐसा क्या गुनाह किया इतना तो चलता है ना, चले। तो लुट गए हम तेरी मोहब्बत में। तुमने आज मेरा मेकअप का मजाक उड़ाया ना, कल तुम मेरा मजाक उड़ाओगे। मुझे नहीं करनी तुमसे कोई बात। सॉरी यार, सॉरी। सॉरी? एक बार जो दिल टूट जाता है ना, फिर नहीं जुड़ सकता है। एक काम करो, तुम्हारे आसपास कोई ग्लास रखा हुआ है क्या? हाँ है, रखा है। एक काम करो, उसे नीचे फेंको और फिर उसको जोड़ के देखो। वो तो टूटा ही नहीं, गिलास स्टील का था। तुम ना मुझे कल मिलो। तुम ना कभी नहीं सुधरने वाले हो। मैं तुम्हारी हरकतों से परेशान हो गई हूँ। मेरी हरकतें? अबे तुमने इस रिलेशन को ना उड़द की दाल की खिचड़ी बना के रख दिया है। तुम्हारी तो कभी गलती नहीं होती है ना, हमेशा मेरी ही गलती होती है। अबे अम्मा, ये सही गलत के पहाड़े तो मुझे आते नहीं है, ठीक है ना? क्या फोन पे लगे हुए हो? एक काम करो, फोन को ही अपनी गर्लफ्रेंड बना लो। मैं जा रही हूँ, बाय। अरे सुन तो ले। मैं अपना ना फोन भूल गई थी। तुम 1 नंबर के झूठे हो और मुझे झूठे लोग बिल्कुल पसंद नहीं है। हेलो, हाँ जी पापा। हाँ, कहाँ पर हो? पापा मैं ना लाइब्रेरी में हूँ, अभी पढ़ रही हूँ, थोड़ी देर में बात करती हूँ, ठीक है? अच्छा, चलो आज साथ बैठ के पढ़ते हैं। पीछे देखो अपने। It's not what it looks like. अबे पर ये तेरा फोन है, तेरे पापा की कॉल आ रही है। हेलो। हेलो, हाँ बेटा, पहुँच गए कॉलेज? कॉलेज? अरे अंकल जी, कॉलेज? आपके घर के पीछे जो लॉन्ज है ना, उसमें तह दारू और दह दारू चल रही है। वो ना गई कहीं भी कॉलेज वॉलेज। यकीन ना हो तो यहाँ आके देख लो। इतना तो चलता है यार।